Assalamu alaikum. Start in the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. I am Muhammad Saklan, and you people are watching my YouTube channel after I have study studio. Today we are going to talk about one of the most important topic. The topic is none other than the restoration period. Before going towards our respective topic, let me tell you the political background of restoration age. You people know about James. First, he had three sons. The name of first son is Charles I, second Charles II, and James II. The the birth date of Charles I is 1625, and the death date of Charles I is 1649. And his age is famous with the name of Caroline age. The main events that happen during his time period is civil war. Charles II, when he was 20-year-old, he went out for France from 1660 to 1688. So first of all, we have to talk about what is restoration, जिसे हम उर्दू में तब्दीली कहते हैं. इससे क्या मुराद है? After the restoration in 1660, when Charles II came to the throne, there was a complete reputation of the Puritan ideals and way of living. In English literature, the period from 66 to 1700 is called the period of restoration. तो इंग्लिश हिस्ट्री के अंदर जो पीरियड है 1660 से लेकर 1700 तक, यानी कि ये जो 40 साल बनते हैं, इस साल को रिस्टोरेशन पीरियड के लिए मुख्तस किया गया है. तो इस पीरियड का जो डोमिनेटिव पर्सन था वो था चार्ल्स सेकंड. Because monarchy was restored in the England, and Charles II, the son of Charles I, who had been defeated and beheaded, come back to England from his exile in the France and become the king. It is called the Age of Dryden because Dryden was the dominating and the most representative literary figure of the age. जिस तरह मैंने पहले बताया है कि जो चार्ल्स सेकंड है, हमने पॉलिटिकल बैकग्राउंड के अंदर देखा है, जो चार्ल्स सेकंड है, जब उसकी उम्र 20 साल होती है तो वो फ्रांस के लिए उसको एग्जाइल किया जाता है, वहाँ से दरबदर किया जाता है, वो फ्रांस चला जाता है. तो जब वापस आता है तो उसको किंग बना दिया जाता है. उसके बाद देखें, प्यूरिटन ideals were broken, strict moral and the discipline were defeated, new frivolity, looseness, foppery were introduced. Writer and the poet started to imitate French their vices instead of Shakespeare and Elizabethan. Later realism, preciseness and argumentative style was introduced, coupled intellectual styles were introduced, simple language was introduced at first for vices rather than virtues. Later, on simple language for the wholesome realism, vulgar literature, reopening of theatre. तो ये थी कैरेक्टरिस्टिक जिसके अंदर हमने देखा कि सबसे पहले वो कहते हैं कि प्यूरिटन आइडियल्स वर ब्रोकन, कि जो इनका क्रिश्चियनिटी का सेक्ट था प्यूरिटन, वो ब्रोक हो चुका था. उसके बाद स्ट्रिक्ट मॉरल एंड डिसिप्लिन वर डिफीटेड. उसके बाद न्यू फ्रियोलिटी, लूजनेस, फोपरी वर इंट्रोड्यूस. राइटर एंड पोएट स्टार्टेड टू इमिटेट फ्रेंच देयर वाइसेस इंस्टेड ऑफ शेक्सपियर एंड एलिजाबेथ. तो उन्होंने क्या किया, यानी कि इस दौर के अंदर जो राइटर थे, जो पोएट्स थे, उन्होंने बाकी लोगों को कॉपी करना शुरू कर दिया. ठीक है,
बजाय इसके कि वो अपना लिखते तो उन्होंने बाकी लोगों को इमिटेट करना शुरू कर दिया, उनकी कॉपी शुरू कर दी। लेटर रियलिज्म, प्रिसाइजनेस एंड द आर्गुमेंटेटिव स्टाइल वाज इंट्रोड्यूस। उसके बाद कपल्ड इंटेलेक्चुअल स्टाइल्स वर इंट्रोड्यूस। ठीक है, इंटेलेक्चुअल स्टाइल भी इसी दौर के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया गया। सिंपल लैंग्वेज वाज इंट्रोड्यूस एंड फर्स्ट फॉर द रेदर देन वर्चुअस, लेटर ऑन द सिंपल लैंग्वेज फॉर होलसम रियलिज्म। उसके बाद वल्गर लिटरेचर जो है वो भी इस ड्यूरेशन के अंदर इंट्रोड्यूस करवाया गया। उसके बाद री ओपनिंग हुई थी थिएटर की। ठीक है, जिस तरह यानी कि शेक्सपियर की तकरीबन जब एंड यानी कि डेथ होने वाली थी तो उस दौर के अंदर जो थिएटर था उसको क्लोज कर दिया गया। तो इस दौर के अंदर जो थिएटर है उसको री ओपन किया गया। उसके बाद अब देखते हैं, पहले हमने यानी कि रिस्टोरेशन एज देखी है एज अ होल, अब हम रिस्टोरेशन ड्रामा देखने जा रहे हैं। In 1642, the theatres were closed by the authority of Parliament। ठीक है, ये बात मैंने पहले भी की है कि 1642 के अंदर जो थिएटर है उसको क्लोज कर दिया गया था। किसके लिए, यानी कि कौन उसको क्लोज करने वाले थे? जो वहाँ के मुनार्ज थे, जो वहाँ की अथॉरिटी थी, पार्लियामेंट की जो अथॉरिटी थी, उन्होंने क्लोज कर दिया। विच वाज डोमिनेटेड बाय द प्यूरिटन। ठीक है, जिसको प्यूरिटन पहले चला रहे थे और उन्होंने उसको क्लोज कर दिया। एंड सो नो गुड प्लेज वर रिटर्न फ्रॉम 1642 टिल द रेनेसां कमिंग बैक ऑफ मोनार्ची इन इंग्लैंड विद द असेशन ऑफ चार्ल्स सेकंड टू द थ्रोन। तो इस ड्यूरेशन के अंदर कोई भी अच्छा प्ले, कोई गुड प्ले नहीं लिखा गया। इन 1660 when theatres were reopened, the drama in England after 1660 called the restoration drama। ठीक है, यानी कि जो वर्ड रिस्टोरेशन है इसका मतलब है भी तब्दीली है। तो जब ये थिएटर दोबारा ओपन हुआ, रीओपन हुआ, तो फिर इस ड्रामे को क्या कहते हैं? रिस्टोरेशन ड्रामा कहते हैं। शोड entirely new trend on account of the long break the past। तो वो कहता है कि इस दौर के अंदर जब ये ड्रामा दोबारा ओपन किया गया, तो जब इस पर वर्क किया गया तो ये बिल्कुल न्यू ट्रेंड के साथ ये ओपन हुआ। उसके बाद हम देखते हैं रिस्टोरेशन कॉमेडी को। रिस्टोरेशन कॉमेडी क्या है? एज इमेजिनेशन एंड पोएटिक फीलिंग were regarded as vulgar enthusiasm by the dictator of the social life, but as actual life meant the life of aristocratic class only. The plays of this period do not give us a picture of the whole nation. The most popular form of drama was the comedy of manner, which portrayed the sophisticated life of the dominant class of society। ठीक है, तो ये जो ड्रामा था इस टाइम पीरियड का, इसका मेन मकसद क्या था? यानी कि मोनार्च को रिप्रेजेंट करना, डोमिनेटेड लोगों की लाइफ को रिप्रेजेंट करना। ठीक है, अपर क्लास सोसाइटी जो है उसको रिप्रेजेंट करना है। इट्स गेटी, फोबरी, इंसोलेंस एंड इंटीग्रिटी। The restoration comedy is also English comedy written and performed in the Restoration period from 1660 to 1700. Comedy of manner is used as the synonym of the Restoration comedy. After public stage performance had been banned for 18 years by the Puritan Parliament, the reopening of theatre in 1660 at the late renaissance of the English drama company of this age was Killing Era Due Company। उसके बाद sexually explicit language was encouraged by the King Charles II personally and by the rakish style of the court।
जिस तरह मैंने पहले आपको बताया कि इस ड्यूरेशन के अंदर वल्गर लिटरेचर भी इंट्रोड्यूस करवाया गया था, यानी कि पहले जो ड्रामा था, जो थिएटर था, तो उसके अंदर सेक्सुअल इन्वॉल्वमेंट नहीं था। तो इस ड्यूरेशन के अंदर, इस दौर के अंदर जब ड्रामा रीओपन हुआ, तो इस ड्रामे के अंदर वल्गर लिटरेचर को भी इंट्रोड्यूस किया गया। उसके बाद देखें ड्रामाटिस्ट पोएट्स ऑफ रिस्टोरेशन पीरियड वो कौन कौन से हैं। नंबर 1 जॉन ड्राइडन है, सुप्रीम मास्टर ऑफ रिस्टोरेशन पोइट्री हु यूज टायरिकल एंड रियलिस्टिक heroic coupled. He emancipated poetry from false taste and the artificial style of metaphysical, who used conceit and exaggeration. He laid the foundation of classical school of thought. Reason in verse started to be used. His main works are Orange and Zeba. उसके बाद जॉर्ज एथरेज, ये 1635 to 1691. His main works the Man of Maud, Sir Fobling Flutter. उसके बाद तीसरे नंबर पर है विलियम वाइकली. His main works are The Country Wife, The Plain Dealer. उसके बाद विलियम कॉन्ग्रीव है, ये 1670 से लेकर 1720. His main works are Love for Love, The Way of the World. उसके बाद जॉन वैन ब्रग. उसके बाद 6th नंबर पर है जॉर्ज फरका. उसके बाद आफ्रा बेहन. हिज मेन वर्क्स द रोवर और द बेनिश कैवेलियर्स. तो ये था आज का हमारा टॉपिक, जिसके अंदर हमने सबसे पहले डिस्कस किया पॉलिटिकल बैकग्राउंड ऑफ रिस्टोरेशन एज. उसके बाद देन वी हैव टॉक्ड अबाउट व्हाट इज रिस्टोरेशन and the meaning of restoration. After this, we have talked about what is restoration drama and then what is restoration comedy. And at the last of this lecture, we have talked about what are the main writer, main poets, and main dramatists of restoration period. Thank you very much.